मैं तो इस खांसी से सही में परेशान हो गया सर। भाई तुम विश्वास नहीं करोगे कि यदि तुमने 50 ग्राम शहद में थोड़ा सा नमक डाल लिया तो क्या कमाल हो सकता है। अब सुनो ध्यान से, तुम्हें लेना है 50 ग्राम शहद, उसमें आधा नींबू निचोड़ लो और उसमें थोड़ा सा नमक डालो, अच्छी तरह से मिला लो। इसका 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम खा लो दोस्तों, खाना खाने के आधा घंटा बाद। उसके बाद पानी वानी पीने की जरूरत कुछ नहीं है। जिन लोगों को सूखी खांसी है या फिर छाती में बलगम जिन लोगों को जमा ही रहता है, आपको दमा की शुरुआत हो गई है, या फिर आप प्रदूषण वाले शहर में रहते हैं, या फिर आपको निमोनिया हो गया था और उसके कारण बहुत ज्यादा कमजोरी है, या आपको आए दिन खांसी नजला जुकाम लगा ही रहता है, बस इस फॉर्मूले का 1 चम्मच सुबह शाम खाना खाने के बाद ले लो दोस्तों, जैसे मैंने बताया। और आज मेरी एक विनती आप लोगों से है कि जो इतने आसान नुस्खे मैं आपको बताता हूँ, इन्हें अपने तक ना